बड़ा बड़ा मछली दिखाओ, मछली दिखाओ, दिखाओ हाथों दिखाओ, मछली दिखाओ, दिखाओ क्या है ये? मछली है। कहाँ रहता है मछली? पानी पे? हाँ हाँ, झील पे। ओके, वाह। इधर आओ। सब गंदा हो गया, नहाना पड़ेगा। रुको, अभी ठंडा ठंडा पानी से तुम लोग को नहाना पड़ेगा, पता चलेगा। अदो अब गंदा हो गया, हाथ गंदा हो गया। रुको, मम्मी तो डांट पड़ेगी। रुको, हाथ धो।